Dear students, this is your computer. Today I am going to start lesson number 1, parts of a computer. Before starting the lesson, let us have a quick look of this chapter. What the topics we are going to learn in this lesson? Use of computer, functions of a computer, parts of a computer, what makes a computer powerful, and disadvantages of a computer. Now start. What is a computer? Computer is an electronic machine that can do a different type of work. We can do different kind of work like playing game, typing letter, watching movie, doing calculations, etc. on a computer. See children, as we already have learned that computer is an electronic machine. है ना, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो कई तरीके के काम एक साथ करता है. व्हाट काइंड ऑफ अ डिफरेंट वर्क, जैसे हम कंप्यूटर में गेम खेलते हैं, प्लेइंग गेम, टाइपिंग लेटर, वॉच ए मूवी, और समटाइम वी डू द कैलकुलेशन ऑन इट. नाउ सी स्टूडेंट्स, कंप्यूटर आर यूज्ड एवरीवेयर सच एज इन स्कूल, होम, शॉप्स, बैंक्स, हॉस्पिटल्स, ऑफिस, एयरपोर्ट एक्सेट्रा. Today it became an important source of information for everyone. It has a special feature that make important in every field of our life. It give an a good impact almost in every field of work, and the computer is one of the greatest wonder created by the man. Computer can do a many things that we do. Computer बहुत सी चीज़ें कर सकता है जो हम करते हैं. इट वर्क अ वेरी हाई स्पीड एंड परफॉर्म द फॉलोइंग फंक्शन. सी द फंक्शंस ऑफ अ कंप्यूटर इज इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट एंड स्टोरेज. ऑल दीज आर द मेन फंक्शंस ऑफ अ कंप्यूटर. फर्स्ट फंक्शन ऑफ कंप्यूटर इज इनपुट. इट एक्सेप्ट डेटा गिवन बाय द यूजर. द इनपुट कंसिस्ट ऑफ अ डेटा एंड द इंस्ट्रक्शन वी एंटर इन टू द कंप्यूटर. We use various input devices to enter the data and instruction into a computer, and we can enter the number, word, picture or sound. Second function of computer is processing. After entering data and instruction in a computer, the CPU, central processing unit, work on the input to give a meaningful information. This is called the processing. Now third function is function of a computer is it give us the desired result. It is the output. The result we get after processing is called the output. See students, when we enter the data and then it process into the CPU, and after processing in CPU we get the result on the screen of monitor. That is the output. Now this input process output cycle can be understood with the help of example, and the computer is works on IPO cycle, which means input, process and output. Now the fourth function of a computer is storage. After processing and getting the desired result, it stored the information and data according to our requirement. हम अपने डेटा और जो हमारे काम के लायक वो होते हैं डेटा और इंफॉर्मेशन होते हैं, वी कैन स्टोर इट इनटू अ कंप्यूटर और एनीवेयर बाय यूजिंग द स्टोरेज डिवाइसेस अकॉर्डिंग टू आवर रिकॉर्ड रिक्वायरमेंट और नीड. लेट्स अंडरस्टैंड द इनपुट प्रोसेस आउटपुट मींस आईपीओ साइकिल कैन with the help of example. See here, one number is given in the data and instruction to add the data by using the plus sign, and then we process the number by adding these number together. Now after processing we get the result answer 1050 as a result, which is known as the output. This is the computer follow the instruction and add the data as a processing, and which give the result as a sum of all data. It is output. Take some other example of IPO cycle which we use in our day to day life. See,
If we want to prepare the orange juice, what we use as a input? We use a input as a orange. And then how it is processed? It is processed in the juicer mixing the fruit. And then as an output we get a glass of a juice. जब हम डे टू डे लाइफ में जब हमें जूस बनाना है तो कैसे इनपुट के तौर पे हम एज अ इनपुट हम यूज़ करेंगे ऑरेंज, फिर उसको हम मिक्सर ग्राइंडर में मिक्स करेंगे, ब्लेंड करेंगे, फिर वी गेट द ग्लास ऑफ जूस, फिर हमें जूस मिल जाएगा. दिस इज़ द वन ऑफ द एग्जांपल ऑफ आईपीओ साइकिल. नाउ योर नेक्स्ट टॉपिक इज पार्ट्स ऑफ अ कंप्यूटर. अ कंप्यूटर हैज़ अ फोर मेन पार्ट्स विच हेल्प इन परफॉर्मिंग द IPO cycle. What they are? Keyboard, monitor, CPU and mouse. Let's learn the parts of a computer in detail. See, this is the first part, keyboard of a computer. Keyboard is used to enter input into the computer. हम keyboard use करते हैं number, letter और calculation करने के लिए और डेटा एंटर करने के लिए. इंस्ट्रक्शन भी हम इसी से एंटर करते हैं. वी कैन इनपुट अ डेटा बाय प्रेसिंग द की ऑफ अ कीबोर्ड. और इसमें देखो बहुत सारे कीज दिए हुए हैं, उसे हम प्रेस करते हैं जिससे डेटा एंटर होता है. अ कीबोर्ड कंटेन अबाउट 104. एक कीबोर्ड में 104 कीज होते हैं. Second part is monitor. Monitor is an output device. It is also known as visual display unit, VDU. The data feed by us into a computer can be displayed on the monitor, and the result shown by it, it is called the soft copy. मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस कहा जाता है, इसको हम VDU विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं. जो भी डेटा हम कीबोर्ड और माउस के हेल्प से उसमें फीड करते हैं कंप्यूटर में, वो हमें कहाँ दिखता है? मॉनिटर में डिस्प्ले होता है. और जो भी रिजल्ट हमें मिलती है आउटपुट के एज अ आउटपुट, उसे हम सॉफ्ट कॉपी कहते हैं. There are three types of monitor. Monitor three types के होते हैं. First is CRT, cathode ray tube monitor, LCD, liquid crystal display monitor, और LED, light emitting diode monitor. These are the types of a monitor. This is a CPU. It is also a part of a computer. It is called the brain of a computer that control all functions of the computer. It does all the calculation, display the result on the monitor. CPU also store a lot of information. CPU कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है. इससे इसी से कैलकुलेशन होते हैं. जो भी प्रोसेसिंग वाला फंक्शन होता है वो सारे CPU से होते हैं. CPU में हम इंफॉर्मेशन, बहुत सारे इंफॉर्मेशन को स्टोर करके भी रख सकते हैं. CPU is made up of three parts. CPU तीन पार्ट से बनते हैं. MU memory unit, CU control unit and ALU arithmetic and logic unit. With the help of this chart, let's see how the CPU works. See, input and what is the processing inside. Central process first is ALU. What is the ALU? Arithmetic and logic unit. All the calculation in a computer is done by ALU. It perform arithmetic calculation like addition, subtraction, multiplication and division. It also perform logical operation like finding the greater than and smaller than, etc. मीन्स जो भी अरिथमेटिक मैथमेटिक्स वाले काम वर्क होते हैं वो ALU के हेल्प से होते हैं. एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन. समटाइम इट आल्सो शो अस द लॉजिकल ऑपरेशन जैसे ग्रेटर देन और स्मॉलर देन. एंड देन CU कंट्रोल यूनिट. इट वर्क लाइक अ सुपरवाइजर और अ मैनेजर एंड टेक चेक दैट
All the computer operation are taking place correctly. It control the working of all parts of a computer. Control, जैसे हम word control देख रहे हैं, control means होता है किसी चीज़ को अच्छे से supervise करना और check करना. और CU control unit जो computer का है वो computer के operation को check करता है, manage करता है कि whether the work or operations taking place correctly. और इट ऑल्सो कंट्रोल द ऑल पार्ट्स ऑफ अ कंप्यूटर. सी यू सारे पार्ट कंप्यूटर के पार्ट्स को कंट्रोल करता है. नाउ थर्ड इज़ द मेमोरी यूनिट. सी पी यू स्टोर ऑल द डेटा एंड इंस्ट्रक्शन दैट नीड टू बी प्रोसेस्ड इन द मेमोरी यूनिट. मेमोरी यूनिट में जैसे रोम रैम और होते हैं, वो हमारे जितने भी डेटा इंस्ट्रक्शन है उसको प्रोसेस्ड करता है. और देन द मेमोरी यूनिट पासिस दिस डेटा एंड इंस्ट्रक्शंस टू ALU एंड CU. और मेमोरी यूनिट क्या करता है, एक इसका एक फंक्शन ये है कि सारे डेटा और इंस्ट्रक्शन को ALU और मींस अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट में और CU मींस कंट्रोल यूनिट में पास करता है. नाउ दिस इज माउस. व्हाट इज़ द फंक्शंस ऑफ माउस. कंप्यूटर माउस इज़ यूज टू मूव द एरो एंड द माउस पॉइंटर ऑन अ कंप्यूटर स्क्रीन. एज व्हेन वी मूव द माउस वी हैव सीन अ एरो डिस्प्ले ऑन द स्क्रीन मॉनिटर स्क्रीन. इट इज़ द माउस पॉइंटर. माउस हेल्प अस अ पॉइंट एंड सिलेक्ट द थिंग्स ऑन अ मॉनिटर. यू कैन एंटर और इनपुट अ डेटा बाय क्लिकिंग द माउस. माउस we used for moving the arrow. हम माउस को यूज़ करते हैं एरो को मूव करने के लिए. साथ ही में जो भी फाइल पॉइंट आउट करना होता है या सिलेक्ट करना होता है वी यूज इट टू पॉइंट आउट इट. अ कंप्यूटर माउस हैज़ टू और थ्री बटन्स. Nowadays scroll माउस इज़ वेरी पॉपुलर. A scroll mouse has a wheel in the center of two buttons and this wheel is called the scroll wheel. आपने ये जो scroll देखा है ना, वो एक पहिए जैसा होता है, that is called the scroll mouse and nowadays it is a very popular. See, this is a printer. It is also a part of a computer. A printer is used to take a printout from the computer onto a paper. ठीक है, वॉट एवर द इंफॉर्मेशन वी नीड फ्रॉम द कंप्यूटर वी टेक इट ऑन अ पेपर. जब हमें किसी चीज़ को फोटोकॉपी कराना होता है तो वी यूज़ द प्रिंटर फॉर टेकिंग आउट द फोटोकॉपी ना, दैट इज़ ओनली वी यूज़ एज द प्रिंटर. द प्रिंटेड पेपर इज़ कॉल्ड द प्रिंट आउट. और जो प्रिंटेड पेपर हमारे हाथ में आ जाते हैं उसको हम बोलते हैं ना, हम प्रिंट आउट, हमारे पास प्रिंट आउट है, दिस इज कॉल्ड द प्रिंट आउट. सम प्रिंटर कैन प्रिंट ओनली इन ब्लैक एंड वाइट एंड अदर कैन प्रिंट इन द कलर. दो तरीके के प्रिंटर होते हैं, एक ब्लैक एंड वाइट प्रिंट आउट करने के लिए होते हैं, कलर प्रिंटर भी होते हैं. नेक्स्ट इज वॉट मेक कंप्यूटर पावरफुल. देयर आर फॉलोइंग कैरेक्टरिस्टिक मेक अ कंप्यूटर पावरफुल. कंप्यूटर के कई ऐसी विशेषताएं होती हैं जो कंप्यूटर को एक पावरफुल मशीन बनाता है. दैट इज़ द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अ कंप्यूटर इज अ स्पीड. कंप्यूटर कैन परफॉर्म अ मिलियन ऑफ जॉब इन अ सेकेंड. इट वर्क्स वेरी फास्ट, इट सेव अ लॉट ऑफ टाइम. ये इसकी स्पीड इतनी होती है कि एक सेकेंड में कई तरीके के काम कर सकता है. इट बहुत फास्ट और हमारा टाइम सेव भी करता है. रिलायबिलिटी, वी कैन रिलाई ऑन अ कंप्यूटर एज इट गिव्स द एक्यूरेट रिजल्ट. व्हेन वी वर्क वी कैन मेक समटाइम मेक अ मिस्टेक. इट कैन बी अ ह्यूमन एरर बट द कंप्यूटर डज नॉट मेक मिस्टेक. ठीक है, कंप्यूटर जो भी रिजल्ट देता है वो एक्यूरेट होता है. जैसा हम फीड करेंगे उसका रिजल्ट सेम वो वही देगा. कंप्यूटर मिस्टेक नहीं करता. इट्स ऑल डिपेंड ऑन आवर्स मिस्टेक. स्टोरेज, अ कंप्यूटर कैन स्टोर अ लॉट ऑफ डेटास इन इट्स मेमोरी. द इंफॉर्मेशन स्टोर इन इट कैन कॉल द रिकॉल्ड एट एनी टाइम. कंप्यूटर एक साथ कई मेमोरी कई स्टोरेज इंफॉर्मेशन को स्टोर कर सकता है, कई डेटा को स्टोर कर सकता है
इंफॉर्मेशन, और जब हमें ज़रूरत हो तो हम किसी भी समय उस स्टोरेज डेटा से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। फोर्थ कैरेक्टरिस्टिक ऑफ अ कंप्यूटर इज वर्सेटिलिटी। कंप्यूटर इज सेट टू बी द वर्सेटाइल मशीन एज इट कैन सॉल्व ऑलमोस्ट एवरी काइंड ऑफ प्रॉब्लम वेदर अरिथमेटिकल और द लॉजिकल एंड कंप्यूटर हैज़ इट्स ऑलमोस्ट इन एवरी फील्ड। वर्सेटाइलिटी मीन्स एक चीज़ कई तरीके के काम कर सकता है। कंप्यूटर जैसे अरिथमेटिकल और लॉजिकल प्रॉब्लम सॉल्व करता ही है, साथ ही में वो हर एक फील्ड में यूज़ होता है। मल्टीटास्किंग, कंप्यूटर कैन डू मैनी टास्क एट द सेम टाइम। मल्टीटास्किंग मतलब एक साथ कई काम को करना। कंप्यूटर यही काम करता है कि सेम टाइम पे कई काम को वो एक साथ कर सकता है। डेलीजेंसी, कंप्यूटर कैन वर्क फॉर अ लॉन्ग टाइम विदाउट गेटिंग टायर्ड। एज अ ह्यूमन वर्क गेट टायर्ड वाइल डूइंग द वर्क फॉर द लॉन्ग टाइम। अगर जैसे ह्यूमन बीन होते हैं, कोई काम करने के बाद बहुत ज़्यादा लंबे समय में काम करने के बाद थक जाते हैं, लेकिन कंप्यूटर कितने भी टाइम काम कर ले, इट विदाउट गेटिंग टायर्ड, इट नेवर टायर्ड। ओके, नाउ लेट्स सी व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ अ कंप्यूटर। एज वी ऑलरेडी नो दैट देयर आर मेनी एडवांटेजेस ऑफ अ कंप्यूटर, बट देयर इज़ सम डिसएडवांटेजेस ऑफ अ कंप्यूटर। जैसे कंप्यूटर के बहुत सारे लाभ हैं, वैसे कंप्यूटर के बहुत सारी हानियाँ भी हैं। नाउ लेट्स सी व्हाट आर द डिसएडवांटेजेस। फर्स्ट डिसएडवांटेज ऑफ अ कंप्यूटर इज अ कंप्यूटर डिपेंड ऑन इलेक्ट्रिसिटी एंड कैन नॉट वर्क फॉर अ लॉन्ग आवर विदाउट इट। कंप्यूटर इलेक्ट्रिसिटी पे डिपेंड है, और जैसे ही लाइट, जैसे इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाती है, तो उसके बिना, इलेक्ट्रिसिटी के बिना वो बहुत देर तक काम नहीं कर सकती, क्योंकि टोटली वो इलेक्ट्रिसिटी पे डिपेंड करती है। सेकेंड डिसएडवांटेज ऑफ अ कंप्यूटर इज़ वर्किंग ऑन अ कंप्यूटर फॉर लॉन्ग आवर कुड इफेक्ट अवर आई साइट। इट कुड ऑल्सो बिकेम द कॉज ऑफ ओबिसिटी। जब हम कंप्यूटर में बहुत समय तक, लंबे समय तक काम करते हैं, तो हमारे आई साइट को इफेक्ट करता है, साथ ही में ये हमारे मोटापे का कारण भी बढ़ता है। कॉज ओबिसिटी मीन्स हमारा मोटापे का कारण बनना। थर्ड इज अ कंप्यूटर डज नॉट हैव आई क्यू बाई मिस्टेक। इफ वी एंटर द इनकरेक्ट इनपुट इट विल गिव द रॉन्ग रिजल्ट। सी, कंप्यूटर की कोई आईक्यू, अपनी आईक्यू नहीं होती है, इंटेलिजेंस कोई नहीं होता है। जो भी डेटा हम अगर सही एंटर करेंगे तो हमें सही रिजल्ट देगा, और अगर हम डेटा इनकरेक्ट इनपुट करेंगे तो ये हमें रॉन्ग रिजल्ट देगा। फोर्थ इज इट इज़ अ कॉस्टली डिवाइस। ये बहुत ही महंगा डिवाइस है, बहुत महंगे मिलते हैं, इसलिए इट इज़ नॉट ईजी फॉर एवरी वन टू परचेस इट। सी, दिस इज़ योर फर्स्ट लेसन इज़ कम्प्लीट नाउ। यू ऑल वंस अगेन गो थ्रू इट एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड। आई होप यू ऑल ट्राइंग टू अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ दिस वीडियो, एंड प्लीज़ यू ऑल लर्न इट थॉरली वंस अगेन। थैंक यू।